पलक, कल टेस्ट था ना, आई क्यों नहीं तुम? बारिश का मौसम था, दिन बड़ा ही औसम था, भुट्टा खाने का मन था, छाता घर पे भूल गया, जोरदार फिर बारिश हुई, भीग के मुझको सर्दी लगी, कोल्ड हुआ, फीवर आया, हालत मेरी हो गई ऐसी। अच्छी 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 अच्छी। ऐसा करो, तुम घर जाओ, ठीक है? और जब ठीक हो जाओ तब आना, ओके? बाप रे